यह खतरनाक कीड़ा मछली की त्वचा में घुसकर सीधे उसकी आंख तक पहुंचता है और उसे अंधा कर देता है। इतना ही नहीं, यह मछली के व्यवहार को नियंत्रित करके उसे पानी की सतह पर आने के लिए मजबूर करता है ताकि पक्षी उसे आसानी से पकड़ सके। जब पक्षी संक्रमित मछली को खाता है तो परजीवी उसके शरीर में अंडे देता है। ये अंडे पानी में पहुंचकर घोंघों को संक्रमित करते हैं। घोंघे के अंदर इनकी संख्या तेजी से बढ़ती है और फिर ये पानी में निकलकर नई मछलियों को संक्रमित कर देते हैं। यही है इस परजीवी का डरावना जीवन चक्र।